अच्छा स्वामी जी, कई बार कुछ चीज़ें नज़रअंदाज होती हैं, उसमें से एक चीज़ है हमारी आँखें, जिसकी तरफ ध्यान नहीं जाता है, जबकि आँखें सबसे पहले पोल्यूशन के कांटेक्ट में आती हैं। तो और जाहिर है कि ये जहरीली हवा है, ये आँखों को भी नहीं बख्शेगी। आँखों में भी बहुत सारे लोगों के जलन की शिकायत है, कुछ लोगों को पानी आँखों से आ रहा है, दर्द भी बहुत सारे लोग शिकायत कर रहे हैं। इसके बाद कंजक्टिवाइटिस की भी नौबत आ जाती है। तो इस तरह की सारी जो दिक्कतें हैं, इनसे कैसे निजात मिलेगी? तो देखो, आँखों के लिए एक तो ये पॉइंट है, ये जैसे आपने कहा ना, जितना अंदर का सिस्टम हमारा स्ट्रॉन्ग होगा, वो तो अनुलोम विलोम से, शीर्षासन से, सर्वांगासन से, उससे तो आंखें अच्छी होती ही हैं। और इसलिए लगातार आंसू पारुल जी अनुलोम विलोम में और कपालभाति में लगी हुई है, देवप्रिया जी और रितंभरा जी। अनुलोम विलोम करो जी अब। हाँ, करो जी अनुलोम विलोम, बड़ा गजब का है आँखों के लिए। और ये गजब है, ये यहाँ से ये। और पूज्य आचार्य बालकृष्ण जी भी झूमते हुए आ गए हैं, हमारे भैया दूज के भैया आ गए हैं। और बहना पहले से ही विराजमान है। बहना दूज हमने पहले मना दिया प्राणायाम से, अब भैया दूज बनाएंगे। ये आँखों के लिए, आँखों को भी अच्छा बनाएंगे। आँखें अच्छी भी रहे, दृष्टि भी अच्छी रहे, दृष्टिकोण भी अच्छा रहे। तो दृष्टि अच्छी रहेगी, ये दबाने से, आई ग्रिट खाने से, आई ड्रॉप, आई ग्रिट ओह जबरदस्त है सोम में। और किसी को कैटरे ग्लूकोमा हो गया हो ना, तो फिर तो दृष्टि डालते हैं सीधी गुलाब जल से, और त्रिफला से आँख आईवास भी कराते हैं। और मैं तो कहता हूँ आंवला, एलोवेरा, गिलोय, गोधन और कन्ही के साथ सुबह में स्वामी जी, आंखों को राहत जो है, साफ हो जाता है। भाई बहन को देखे तो भी आंखों को राहत मिलती है, बहन भाई को देखे तो भी आंखों को राहत मिलती है। और अभी आपकी थाली आपका इंतजार कर रही है भाई दूज वाली।